हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं लिशा। मैं आज आपसे शेयर करूंगी कि ऐसा कौन सा तरीका है जिससे हम बिना मेडिसिन के, बिना घरेलू कोई भी दवाई के आप अपने बच्चे की सर्दी, खांसी और जुकाम को, कफ को ट्रीट कर सकते हैं घर पे। तो क्या है वो तरीका, वो आज आपसे मैं शेयर करूंगी। बहुत ही ज्यादा इन्फॉर्मेटिव है गाइस, तो पूरा वीडियो जरूर देखना, क्योंकि बिना मेडिसिन के और बिना कोई घरेलू दवाई के अगर आपके बच्चे की सर्दी खांसी में रिलीफ मिल रही है, उसका कफ जो जहाँ पर जमा हो जाता है वो इजीली रिलीफ हो जाती है उसको, अगर तो वो कौन सा ऐसा तरीका है हर पेरेंट्स जानना चाहेंगे। तो मैं आज ये वीडियो में वही शेयर करने वाली हूँ, क्योंकि दवाई कितनी भी आप बोल लो, बच्चों के अंदर उसके साइड इफेक्ट्स होते ही हैं। तो कई सर्दी की ऐसी दवाई होती है जिसकी वजह से उनको बहुत ज्यादा नींद आती है, बहुत ज्यादा लेजी फील करते हैं, वो बहुत ज्यादा लो हो जाती है उनकी एनर्जी, सुस्त सुस्त रहने लगते हैं। तो कौन सा ऐसा तरीका है, तो अगर दवाइयां हम पिलाते हैं तो उनके साइड इफेक्ट्स होते ही हैं, तो हम दवाइयों को, स्पेशली एलोपैथी दवाइयों से थोड़ा सा बच्चों को दूर रख के कुछ ऐसी चीजें अपनाएं ताकि हमारे बच्चों को हम ट्रीट भी कर सके और साथ ही साथ उनके कोई साइड इफेक्ट्स भी उनको देखने ना पड़े। तो इस वीडियो में बहुत ही ज्यादा इन्फॉर्मेटिव इंफॉर्मेशन आपसे शेयर करूंगी। तो अगर पसंद आ रहा है तो लाइक एंड शेयर जरूर करना, और अगर नए हैं चैनल को तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर हिट कर देना, क्योंकि ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियोस जो आपके लिए हेल्पफुल हो मैं जरूर लाती हूँ। सो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम हम स्टार्ट करते हैं, जिससे हम हमारे बच्चों की सर्दी खांसी को बिना मेडिसिन के, बिना घरेलू कोई दवाई की ट्रीट कर सकते हैं। बहुत ही ज्यादा आतुर होंगे सारे पेरेंट्स जानने के लिए। तो ऐसा तरीका ये है, आप देख सकते हैं, हैंडी नैप, जो कि न्यूमेलाइजर है, बहुत ही कॉम्पैक्ट है, ट्रैवल फ्रेंडली है, बहुत ही कम आवाज आती है इसके अंदर, लो नॉइज लेवल है, सेफ फॉर यू, लॉन्ग यूज के लिए। तो लॉन्ग यूज की बात करूं अगर मैं, तो मैं इसको 8 ईयर्स से यूज कर रही हूँ और अभी तक मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ है। इवन बहुत मेरे रिलेटिव्स, मेरे फ्रेंड्स भी इसको ले जाते हैं और उनको भी बहुत ज्यादा रिलीफ मिला है। तो अब मेरा सजेशन यही है आपके लिए कि अगर आपके पास नहीं है तो आप इस तरीके का हैंडी नैप, जो कि पिस्टन टाइप है ये, उसको आप जरूर खरीदें। आपके बच्चों की सर्दी खांसी में बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल होता है। तो किस तरह इसको यूज किया जाता है वो अब मैं दिखाती हूँ। ये न्यू लाइफ का है, तो आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं, बट अगर आप ये लेते हैं, क्योंकि इसके साथ मेरा रिव्यू भी जुड़ा हुआ है, क्योंकि मैंने 8 ईयर्स से लिया यूज कर रही हूँ, तो आपको बहुत ज्यादा हेल्पफुल होगा। तो आप हैंडी नैप का भी ले सकते हैं। तो ऑनलाइन भी आप सर्च कर सकते हैं, बहुत ही अच्छी कंपनी के मिल जाएंगे आपको, और बहुत ही सिंपल है। तो आप आपको दिखा देती हूँ किस तरीके यूज किए जाते हैं। तो इस तरीके का छोटा सा, आप देख सकते हैं कितना छोटा सा, ट्रैवल फ्रेंडली, बहुत ही कम स्पेस ऑक्यूपाई करता है, कहीं भी आप रख सकते हैं। इवन ये वॉल माउंटिंग, आप इसको वॉल पे भी लटका सकते हैं, यहाँ पर दिए हुए। और अगर आप यहाँ पर नीचे इसको इस तरीके से स्टैंड कर रहे हैं तो इस तरीके से रबर स्टैंड्स भी हैं, जो कि आपके किसी भी उनके सरफेस भी आप रख रहे हैं तो वो लेवल अपना ले लेते हैं। तो ये इस तरीके से वायर है, इसको आप यहाँ पर अटैच कर लेंगे। यहाँ पर आपको ऑन ऑफ का बटन दिया जाता है, बहुत छोटा सा, बहुत ही कॉम्पैक्ट है, बहुत ही ट्रैवल फ्रेंडली, आप कहीं भी ले जा सकते हैं। इसके साथ इस तरीके का बैग आता है, आप देख सकते हैं, कहीं भी आप कैरी करके ले जा सकते हैं। बहुत ही सुंदर सा छोटा सा बैग आता है। अब इसको यूज कैसे करते हैं वो मैं आपको दिखा देती हूँ। तो ये आप देख सकते हैं, इसके अंदर इस तरीके से व्हाइट स्ट्रिंग आती है। इसको, ये जो एंड है आपको दिया हुआ है, यहाँ पर आप इस एंड को, फर्स्ट एंड को इसके साथ अटैच करेंगे, और इसका जो सेकंड एंड है उसको आप इस तरीके का मास्क आपको दिया जाएगा इसके साथ। इस मास्क में आप इसके सेकंड एंड को अटैच करेंगे। तो आप देख सकते हैं, इस मास्क को मैं पहले दिखा देती हूँ। ये इस तरीके का मास्क है, इसके नीचे इसको इस तरीके से अटैच किया जाता है। तो इसको आप तीनों पार्ट्स को अलग कर सकते हैं। इसके अंदर जो भी दवाई आपको प्रिस्क्राइब की जाती है, कितनी ml देनी है, वो सब आपको प्रिस्क्रिप्शन में दिया होगा, आप उस हिसाब से ही यूज कर सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं, बहुत ही सिंपल तरीके से ये ट्विस्ट करेंगे और ये लॉक हो जाता है। तो ये बच्चों के लिए ये छोटा सा मास्क है, माउथ मास्क आप देख सकते हैं। अगर आप बड़ों के ऊपर यूज करना चाहते हैं तो ये इस तरीके के बड़े मास्क भी अवेलेबल है। तो आप बड़े मास्क भी आप बड़ों के ऊपर भी, जैसे बहुत बड़े हो जाते हैं लोग, एल्डर्स होते हैं, बहुत ज्यादा दादा दादी वगैरह हमारे होते हैं, उनको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती है ठंड में, उनको बहुत ज्यादा कफ की प्रॉब्लम हो जाती है, तो उनके ऊपर भी आप ये अप्लाई कर सकते हो। बहुत ही अच्छा तरीका है। अब हम आ जाते हैं, ये सेकंड एंड जो है इसका, इसको हम यहाँ इसके नीचे आप देख सकते हैं इस तरीके का
बोले वहां पर आप इसके सेकंड हैंड को इस तरीके से दबा देंगे तो आप देख सकते हैं ये अटैच हो गया है। अब इसको हम कभी भी किसी भी बच्चे के ऊपर न्यूमेलाइज करना है इजी हो जाता है हमें। इसके साथ ये स्ट्रिंग दी होती है, उनके फेस पे इस तरीके से हम पहना दीजिए एंड बहुत ही सिंपल वे है उनकी सर्दी खांसी को ट्रीट करने में। बस एक ही चीज इसका क्वेश्चन ध्यान रखना है आपको कि जब भी आप यूज कर रहे हैं गर्म पानी से इस मास्क इतना जो पोर्शन है पानी से वॉश कीजिए खोल के एंड ऑल, और आफ्टर यूज ऑल्सो गर्म पानी से आप इसको वॉश करके स्टोर करिए। बस इतना ही आपको ध्यान रखना है, कोई मेंटेनेंस ज्यादा नहीं है, बहुत कम स्पेस ऑक्यूपाई करता है, ट्रैवल फ्रेंडली है, बहुत ही कम आवाज आती है, बहुत ज्यादा आवाज भी नहीं आती, ताकि बच्चे जो सो रहे हैं सोने के टाइम भी अगर हम न्यूमेलाइज कर रहे हैं तो उनको बहुत ज्यादा आवाज की वजह से वो उठ ना जाए, तो सोते सोते भी वो ले सकते हैं। बैठ के भी जैसे बच्चे बड़े हो गए तो आप उसको बैठा के भी ले सकते हैं, तो वो बस डिपेंड करता है आपका बच्चा कितना छोटा है। तो ये मेरे हिसाब से द बेस्टेस्ट वे है टू न्यूमेलाइज योर चाइल्ड, टू ट्रीट देयर कोल्ड कफ, और जो कफ की प्रॉब्लम जमा हो जाती है स्पेशली उनकी जो छाती पे जमा हो जाता है कफ, खर खर की बहुत ज्यादा आवाज आती है, प्रॉपर नींद नहीं कर पाते, उनके नॉस्ट्रल्स ब्लॉक हो जाते हैं, तो ये मेरे हिसाब से बेस्टेस्ट वे है रादर देन मेडिसिन, क्योंकि मेडिसिन के साइड इफेक्ट्स होते हैं, जैसे मैंने कहा उनको नींद बहुत ज्यादा आती है, कई बच्चे बहुत ज्यादा लेजी फील करते हैं, लो फील करते हैं, सुस्त सुस्त बैठे रहते हैं। तो इस ट्रीटमेंट से आपके बच्चों की सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्यूशन इसके अंदर है। लॉन्ग पीरियड के लिए अगर आप मेडिसिन दे रहे तो वो सर्दी थोड़ी सी कम से कम लॉन्ग पीरियड चलेगी, उनके कफ को रिलीफ होने में 4-5 दिन लग जाते हैं। बट गाइज ट्रस्ट मी, अगर आप इस तरीके का न्यूमेलाइजर अगर आप ले लेते हैं, न्यूमेलाइज करते हैं अपने बच्चों को, तो वो उनको 1 या 2 टाइम न्यूमेलाइज करने से ही आपको उनका रिलीफ आपको दिख जाएगा। वो उनका जो भी रिजल्ट है आपको दिखेगा कि उनकी जो खरखर की आवाज आ रही थी वो बंद हो गई, उनके नॉस्ट्रल्स एकदम क्लियर हो गए, वो प्रॉपर सांस ले पा रहे हैं, सोने में भी उनको कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो रही। तो विंटर्स में बहुत सारे पेरेंट्स ये फेस करते हैं कि उनके बच्चों को बहुत ज्यादा सर्दी खांसी हो जाती है, जिसकी वजह से क्या होता है कि बार बार कितनी बार आप उसको दवाई देंगे, कितनी बार उनको ट्रीट करेंगे, दवाई देने से ऑब्वियसली कोई ना कोई साइड इफेक्ट्स होते ही हैं। तो मेरे अकॉर्डिंग दवाई ना देके अगर इस तरीके का आप न्यूमेलाइजर बाय कर लेते हैं गाइस, बहुत ज्यादा महंगा भी नहीं है, इसके अंदर एमआरपी इसकी 2650 लिखी हुई है, बट अमेज़न पे आपको बहुत ही रीजनेबल रेट में, इवन आप लोकल मेडिकल स्टोर से भी इसको ले सकते हैं, बहुत ही रीजनेबल आपको मिल जाएगा। ये 1 टाइम इसमें इन्वेस्ट करना है आपको, फिर लाइफ लॉन्ग चलता है। जैसे मैंने कहा मैं 8 ईयर से यूज कर रही हूँ, तो आप इसको लाइफ लॉन्ग के लिए अगर 1 टाइम इन्वेस्ट करके लाइफ लॉन्ग की आपको अगर रिलीफ मिल रही है तो व्हाई नॉट। तो इस तरीके का अगर आप न्यूमेलाइजर ले लेते हैं आपके लिए तो बहुत ज्यादा रिलीफ हो जाएगी आपके बच्चे। और ये न्यूमेलाइजर आप छोटे से इवन न्यू बॉर्न बेबी से लेके आप अपने बड़े से बड़े बच्चे तक, जैसे मैंने कहा ये बड़ा मास्क एल्डर्स को भी यूज किया जाता है, तो आप ईच एंड एवरी वन को बस उनकी जो दवाई है उसका जो लेवल है ml है वो आपको जो प्रिस्क्राइब किया जाता है उतने ml को आपको ध्यान में रखना है। दवाई डिफरेंट होती है हर बच्चे के लिए, बस वो आपको ध्यान में रखना है। बाकी ये न्यूमेलाइजर हर एक के ऊपर आप यूज कर सकते हैं और रिजल्ट्स गाइस बहुत इंस्टेंट है, बहुत क्विक है। तो इफ यू फाइंड इट इंफॉर्मेटिव लोगों तक शेयर कीजिए, फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम सबके पास ये वीडियो पहुंच जाए ताकि उनको भी हेल्पफुल हो। विंटर्स में सब लोग बहुत ज्यादा परेशान होते हैं, तो ये उनके लिए रिलीफिंग वीडियो होगा क्योंकि उनको थोड़ा सा रिलीफ मिल जाएगा। दवाई बार बार पिलाना, बच्चे बहुत ज्यादा तकलीफ होती है, उनको भी पीना पसंद नहीं होता है, कई बच्चे तो वॉमिट कर देते हैं। तो ये बहुत सारी प्रॉब्लम से अगर आपको डील करना है, उनको हटाना है, तो इस तरीके का आप न्यूमेलाइजर पे जरूर इन्वेस्ट कीजिए, बहुत ही ज्यादा अच्छा है। तो शेयर जरूर करना है, लाइक जरूर करना है, और अगर नए हैं मेरे चैनल पे तो इस तरीके के वीडियोस में इंफॉर्मेटिव जो आपके लिए हो मैं लाती रहती हूँ, तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर हिट कर देना। नेक्स्ट वीडियो के लिए बाय।